आज हम कर रहे हैं बच्चों के साथ पार्टी, तो अब उन्हें इंस्टेंट कुछ खाना भी है और चटपटा भी होना चाहिए। तो मैं बना रही हूँ झालमुरी। तो इसमें मिलाऊंगी मैं मुरमुरा, प्याज, टमाटर, मिर्च, मिक्सचर, कुरकुरे उरकुरे जो मिलाना है सब मिला दो। और थोड़ा सा इसमें अचार डाल रही हूँ मिक्स वाला, धनिया पत्ता, नींबू का रस और नमक। और मैंने इसमें बॉयल आलू भी मिलाया था, उससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और बर्तन ना धोना पड़े इसके लिए मैंने जुगाड़ लगा के पेपर का ही कोन बना लिया और हम सब ने मिलकर खूब एंजॉय किया।